नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पर। आज हम सीखेंगे कि डेल लैटिट्यूड 7280 लैपटॉप में रैम कैसे रिप्लेस करते हैं। ये i5 लैपटॉप है और इसमें हम रैम चेंज करके देखते हैं। तो इसके लिए इसको ये बैक कवर है इसका, जिसमें से सारे स्क्रू हम रिमूव करेंगे पहले। और इस तरीके से ये बैक कवर ओपन हो जाएगा और इसमें देखिए ये रैम लगी हुई है, इसमें से बैटरी मिसिंग है। तो रैम को इस तरीके से निकालते हैं। ये DDR4 रैम है, इसमें 8 GB। और यहाँ से अगर रैम आपकी फॉल्टी होती है तो यहीं पे आप रैम रिप्लेस इसी तरीके से रैम लगा सकते हैं। और लगाने के बाद बहुत ही इजी है इस मॉडल में रैम या बैटरी या हार्ड डिस्क बदलना। एक बार चला के देखते हैं। आप रैम जब रिप्लेस कर दोगे तो इसी तरीके से इसमें कभी फॉल्टी रैम होती है, नो डिस्प्ले होता है, तो आप इस तरीके से देखिए डेल का लोगो आ गया, ये डिस्प्ले आ चुका है इसमें। इस तरीके से आप डेल के 7280 मॉडल में रैम चेंज कर सकते हैं। इसी तरीके से हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।